आम आदमी के लिए एक ऐसी स्कीम जिसके चलते आम आदमी भी एयरपोर्ट्स का लुत्फ उठा पाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये मेरा कहना नहीं है, ये कहना है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का। दोस्तों, नरेंद्र मोदी जी ने 6 अगस्त को एक स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है अमृत भारत स्टेशन स्कीम। इस स्कीम के चलते हमारे देश के टोटल 508 रेलवे स्टेशन को सुधारा जाएगा, उन्हें हाईटेक डिजिटल बनाया जाएगा, बिल्कुल एयरपोर्ट्स की तरह, जिसकी कुल लागत 25,000 करोड़ तय की गई है। दोस्तों, इस स्कीम को लॉन्च करते में एक बहुत प्यारी सी जर्नी दिखाई गई हमारी रेलवेज की कि कैसे 1850s में लॉर्ड डलहौजी द्वारा रेलवेज को भारत में लाया गया और कैसे रेलवेज हमारे देश की लाइफलाइन बन गई और कैसे हमारे देश का बंटवारा हमारी रेलवेज को झेलना पड़ा। दोस्तों, ये स्कीम आम आदमी को ध्यान में रखती हुई बनाई गई है। मोदी जी का ये फैसला आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।